ज़्यादा हवा मत भरिएगा ना तो बैलून फट जाएगा और ये आपका बनेगा नहीं। थोड़ा भैया हेल्प करिए इसको, इसको करिए इसको। ठीक है अब कुछ तरफ भैया इसको ले जाइए जब कार्नर की तरफ। इतना लंबा हमारा धागा है बहुत पीछे ले जाइए। और पीछे ले जाइए एकदम लास्ट। आप बस अब आप काम में लगाइए इसको। अगर हम कुछ बोलेंगे तो आपको सुनाई पड़ रहा है इस समय आवाज़, लेकिन अगर तो धीमे बोलेंगे शायद आपको सुनाई नहीं पड़ेगा। देखिए हमने क्या कहा, आप लोग को सुनाई पड़ा? आपको काम में लगाइए अच्छे से सुनाई पड़ा? आप बोलिए इसके अंदर मुंह लगा के बोलिए। ये जो है इसके अंदर मुंह लगा के ये धागा छुड़ा नहीं चाहिए आपके हाथ में। बोलिए बोलिए। हाँ बोल रहे हैं आप, बोलिए किसी का नाम लीजिए, सीधा सीधा बोलिए ताकि मालूम पड़े सुन रही।